जय श्री राम मित्रों। डिक्टेशन स्टार्ट। संक्षेप में इस मामले के तथ्य इस प्रकार हैं कि तारीख 12 अप्रैल 2005 को अपराह्न 10 बजे पुलिस थाना विज्ञान नगर के भार साधक अधिकारी ने रमाशंकर का फर्द बयान ग्राम रोजड़ी में अभिलिखित किया। इत्तिलाकर्ता ने अपने फर्द बयान में यह कथन किया कि वह ग्राम रोजड़ी पंचायत का मुखिया है। उसने यह कथन किया है कि उसी दिन अपराह्न लगभग 7 बजे वह अपने भाई उमाशंकर और ग्रामवासी नरेंद्र सिंह उमाशंकर का जीजा अर्थात रविंद्र और सुनील सिंह ग्राम रोजड़ी में टेलीफोन बूथ की ओर जा रहे थे और जब वे अपराह्न 8:15 बजे दिनेश नाम के व्यक्ति के घर के निकट पहुँचे तब उन्होंने देखा कि अक्षय कोष्ठक जो 2005 की दांडिक अपील संख्या 21 में अपीलार्थी है कोष्ठक उत्तम मीणा कोष्ठक जो फरार है कोष्ठक छोटूलाल कोष्ठक जो 2005 की दांडिक अपील संख्या 182 में का अपीलार्थी है कोष्ठक और खुमान सिंह कोष्ठक जिसकी मृत्यु विचारण के दौरान हो चुकी है कोष्ठक के हाथों में पिस्तौल थी रोहित सिंह कोष्ठक जो 2005 की दांडिक अपील संख्या 52 में का अपीलार्थी है कोष्ठक के हाथ में राइफल थी खुमान सिंह कोष्ठक जो दोष मुक्त हो चुका है कोष्ठक राम सिंह कोष्ठक जो 2005 की दांडिक अपील संख्या 102 में का अपीलार्थी है कोष्ठक और इंद्रजीत सहित सभी व्यक्ति अपने हाथों में पिस्तौल लिए हुए थे और रवि यादव की पान की दुकान के निकट पहुँचे। सभी ने इत्तिलाकर्ता और उसके साथी को
घेर लिया और गालियां देने लगे और यह कहा कि इत्तिलाकर्ता पक्ष उन्हें कोटे का लाभ क्यों नहीं दे रहा है और संविदा पर काम उपलब्ध क्यों नहीं कराया जा रहा है, इस पर गौरी शंकर कोष्टक मृतक कोष्टक ने यह उत्तर दिया कि वह कोटा नहीं देगा विराम। इसके पश्चात उपरोक्त अभियुक्त गौरी शंकर पर गोली चलाने लगे जो गौरी शंकर को लगी और वह नीचे गिर गया विराम। गौरी शंकर के नीचे गिरने के पश्चात अभियुक्तों ने इत्तिलाकर्ता और अन्य व्यक्तियों पर भी गोलियां चलाई विराम, तथापि वे दक्षिणी दिशा में बचकर भागने में सफल हो गए और जब वे भाग रहे थे तब इत्तिलाकर्ता ने मुड़कर देखा कि अभियुक्त गौरीशंकर की हत्या करने के पश्चात उत्तरी दिशा की ओर भाग रहे हैं विराम। इसके पश्चात इत्तिलाकर्ता और अन्य व्यक्ति घटनास्थल पर आए और उन्होंने देखा कि उसके जीजा गौरीशंकर को गोली लगी है और उसकी मृत्यु हो गई है विराम। गोलियों की आवाज़ सुनकर बहुत से ग्रामवासियों ने भी अभियुक्तों को वहाँ से भागते हुए देखा विराम। इत्तिलाकर्ता ने यह दावा किया है कि उपरोक्त अभियुक्तों के अतिरिक्त जिनके नाम प्रथम इत्तिला रिपोर्ट में लिखाए गए हैं 3-4 ऐसे व्यक्ति भी थे जिनके नाम उन्हें मालूम नहीं हैं और इन व्यक्तियों के पास भी हथियार थे विराम। इत्तिलाकर्ता ने यह दावा किया है कि 3-4 अज्ञात व्यक्तियों के अतिरिक्त उपरोक्त 10 अभियुक्तों ने सामान्य आशय के साथ अग्न्य युद्ध से क्षति कारित करके उनके
जीजा की हत्या की गई विराम। इस हत्या का कारण इत्तिलाकर्ता द्वारा यह बताया गया है कि अभियुक्त उनके जीजा पर यह दबाव डाल रहे थे कि वह उन्हें कोटा जारी करे और साथ ही वे संविदा पर कार्य भी मांग रहे थे विराम। स्टॉप। धन्यवाद।